अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपको ज़ुकाम के लिए काढ़ा बनाना बताती हूँ। ये मैंने कुछ चीज़ें ली हैं। ये दो चार काली मिर्चें हैं, लौंगे हैं और दालचीनी पाउडर है, एक तेज़पात का पत्ता है और तुलसी है और एक अजवाइन है और काला नमक। ये आजकल लोगों को बहुत ज़्यादा ज़ुकाम हो रहा है या गला ख़राब होता है, तो उसके लिए सबसे बेस्ट काढ़ा है। इसे मैंने अपने लिए भी यूज़ किया था, मुझे बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा हुआ। ये पानी लेना, 2 गिलास पानी लिया जाएगा, उसमें ये सारा सामान डाल दिया मैंने, जो मैंने लिया था। तुलसी के पत्ते हैं, दालचीनी का पाउडर है, काली मिर्चें हैं, लौंगे हैं और अदरक भी है, थोड़ी अदरक का पीस भी डलेगा, वो उसमें मिस हो गया, मुझसे बताया नहीं। और इसको बॉईल करना है 15 से 20 मिनट। जब ये 2 गिलास से 1 गिलास या उस 1/2 हो जाए, उसके बाद इसे ठंडा करने के लिए रख दें। और जब ये ठंडा हो जाए तो इसको गिलास में छान लेते हैं छलनी से, और छलनी से रख दें और इसको दिन में 3 बार थोड़ा थोड़ा गुनगुना करके पिएं। इंशाल्लाह आपका एक ही दिन में बहुत फ़ायदा होगा और ये ज़ुकाम और कोल्ड और गला ख़राब जो भी आपका है वो ख़त्म हो जाएगा और आपको बहुत आराम मिलेगा। बाय।